तो ये देखो दोस्तों यार, आज काफ़ी अफसोस हो गया। अरे इन दोनों तोतों पर बिल्ली ने अटैक किया है। ठीक है यार, इस बिल्ली ने तो हमारा बहुत नुकसान किया। एक मुर्गी को ले गया। मैं समझ रहा था कि वो क्या कहते हैं लोमड़ी है, पर बिल्ली है। ठीक है, इसके ऊपर चढ़कर इसने काफ़ी कोशिश किया है, फिर ये डर कर इधर गया, इधर से इन्हें मारकर भाग गया।